तो आज मैं आया था खेतों की तरफ कि आज होली है तो चलो चलते हैं, इनको दावत देने आया हूँ। तो आप सभी को भी मेरी तरफ से हैप्पी होली। और बैकग्राउंड में म्यूजिक चल रहा है, सुनो। तो अभी चलते हैं घर पे। यहाँ पे तो अभी दावत अभी घर पे भी देनी है बहुत सारों को।